जय श्री राधे। मैं कमल मित्तल पड़ोस की दुकान से आज आप फिर आपके लिए लेके आ गया धमाकेदार ऑफर्स। ब्रांड कौन सा रहने जा रहा है? टॉर्क ब्रांड रहेगा। आपको पता है कि कितना नंबर 1 ब्रांड है और इसका सबसे ज्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट है टोरक्स कफ सिरप, जिसपे मतलब कहीं आपको डिस्काउंट नहीं मिलने जा रहा। हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, मैं पहले दिखाना चाहूंगा। 108 रुपये एमआरपी है। 108 रुपये एमआरपी है। 10-25 की इसकी एक्सपायरी है। लगभग 10 महीने पड़े हैं एक्सपायरी होने के भी। 108 रुपये एमआरपी हम आपको देंगे 50% 50 रुपीज़ का। सिर्फ और सिर्फ 50 रुपये का आपको मिलने जा रहा है। 50% से ऊपर का लेस इसके ऊपर मिलेगा। मार्केट प्राइस 100 रुपीज़ है इसका। इसी के साथ ये लिप बाम हमारे पास आ गया, टॉक ब्रांड की है। 40 रुपीज़ इसका एमआरपी है और 10 रुपये में आपको देंगे। मतलब 75% डिस्काउंट हो गया है। ये तमाम प्रोडक्ट आपको मिलने जा रहे हैं पड़ोस की दुकान पे।